बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद सोहेल जावेद। तो पकवान भाई देखें आ गए हैं, तो आज हम इनसे पूछेंगे देख पकवाने का तरीका। तो ये चीज़ें जो इनमें क्या क्या इस्तेमाल होता है वो भी ये बताएंगे। तो ये सामने चीज़ें पड़ी हैं जी, तो चलिए जी आपको बताते हैं कौन कौन सी चीज़ है और कैसे कैसे यूज़ होती है। जी दोस्तों, सबसे पहले आपने ये 3 डब्बे देख रहे हैं दूध में जो क्रीम के हैं, ये देग में इस्तेमाल होने वाले हैं। तो एक स्टांग ये जो आलू बुखारा है ये इस्तेमाल होगा। सफ़ेद ज़ीरा जो एक स्टांग ये इस्तेमाल होगा। ये दागड़ा लाल मिर्च है जी, ये एक स्टांग इस्तेमाल होगी देग में। ये हल्दी है, ये एक स्टांग इस्तेमाल होगी देग में। ये केचप है, ये आधा पैकेट इस्तेमाल होगा देग में। और ये कश्मीर घी है जी, ये 1.5 किलो इस्तेमाल होने वाला जी 10 किलो के गोश्त में। और ये एक कढ़ाई गोश्त है, ये 10 किलो गोश्त में एक डब्बा इस्तेमाल होगा जी। दोस्तों अब ये सब्ज़ी इस्तेमाल करने वाले हैं, तो ये धनिया जो है एक्स्ट्रा इस्तेमाल होगा इसमें। और पाया अदरक इस्तेमाल होगा जी 10 किलो गोश्त में। प्याज जी, और ये आध बार लहसुन इस्तेमाल होगा देग में 10 किलो के गोश्त में। ये हरी मिर्च है जी, तो ये पाया इस्तेमाल होने वाली है 10 किलो गोश्त में। ये टमाटर है जी, ये किलो इस्तेमाल होंगे 10 किलो गोश्त में। 1 किलो दही इस्तेमाल होगा जी 10 किलो गोश्त में जी। दोस्तों ये लाल मिर्च भी इस्तेमाल होनी है, तो इसको ग्राइंड नहीं करते, ये ऐसे ही डायरेक्ट इस्तेमाल होगी। 2.5 किलो प्याज इस्तेमाल होगा 10 किलो गोश्त में।